Hello everyone. In this session, we will discuss about international health agencies. Okay. So, in that, the first one is the World Health Organization, that is a WHO. So, a WHO specialized non-political agencies of United Nations, which was established in 1946. Okay. So, WHO is established in 1946, and this is a non-political agency of United Nations. The headquarters is Geneva. Okay, the headquarters at Geneva. The constitution drafted by the technical laboratory committees headed by the reigning Stein. Okay, so the constitution will drafted by the technical laboratory committees. Okay. So, is constitution ka start kisne kiya tha? Technical Laboratory Committees ne, and headed by the reigning Stein. Okay? The constitution came into the force on 7th April 1948. Okay? So, WHO constitution mein kab aaya tha? 7th April 1948. Okay? Now, what are the objective of the WHO? The main objective of the WHO is attend all the peoples of highest level of health, which is set out of the preamble of the constitution. So, the main objective of the WHO is all the peoples, whether they are belonging from the any country, they have to achieve their higher level of health. Okay. The objective in the preamble of WHO, that is the complete state of physical, mental and social well-being. Okay. So, preambles kya hai? Means, what is the higher level actually? When the patient are physically, mentally and the socially well-being, okay? When there is no any disease conditions, no discrimination in the path of the attainment of the highest standard of health, no any discrimination in between the peoples to achieve a higher level of health. That means they are providing the health facility in a different levels peoples. Okay, whether they are belonging from the higher society and the poor societies, okay? The good health is for attend for peace and security. Because if the person are attend their good health, they are attend their peace, their happiness and the security of life, okay? The good health is available for all. This is very important because health is an important thing, okay? So good health is the valuable things for all the peoples. The equal development and promotion and control of disease in all the country, and it should be equal development to all the countries, whether the developing countries, whether the underdeveloping countries, whether the developed countries, they have to develop the equal promotion and the control of disease conditions. Okay, extend to all the people of the benefit medical, physiological, and related knowledge. So they have to extend their knowledge. How they will get the medical facilities, okay? The their psychological, not physiological, psychological. So also they are update their psychological and health related knowledge. So that's why the WHO organized different kind of the programs. By that they are providing the health information to the public, okay? Inform opinion and active cooperative. So they have to inform it's a different kind of opinion. They have get, because everyone having to give the opinion regarding the particular things, they have to get the informed opinion and active cooperative services. Means all the members of the WHO, they have to cooperate with a different kind of different kind of society, different kind of the countries, so that the maximum levels, means maximum people are achieving their health. Okay. Now the membership in WHO, so in the membership open to all the countries. It's not compulsory ki particular koi company, is koi country ka hi person WHO mein aata hai. Okay, WHO is open for all the countries. Most of the members of the both United Nations and WHO, so most of the members of the WHO ke, United Nations and WHO ke members hota hai. The trustees which are not responsible for the conduct of their relation may be admitted as associate member. The associate member participate without voting, deliberating on the WHO. So, jo territories member hota hai, jo kya hota hai, relationship means those are not responsible for conduct their relationship. Wo admit hote hai as a associate member. Isme WHO mein, those are don't have any responsibility to conduct their
रिलेशनशिप, ठीक है, उनके पास कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती है किसी भी रिलेशनशिप को कंडक्ट करने की, वो क्या होते हैं, वो एसोसिएट मेंबर्स होते हैं WHO में, एंड एसोसिएट मेंबर आर पार्टिसिपेटिंग विदाउट वोट इन डेलीब्रेटिंग ऑफ ऑल इन द WHO, ओके. सो जो एसोसिएट मेंबर्स होते हैं उनके लिए कोई वोटिंग कभी कराए थे कि वोटिंग सिस्टम के बेसिस में WHO में आते हैं, नहीं, उनके कोई वोटिंग सिस्टम नहीं है, ओके. ईच मेंबर कंट्रीब्यूट ईयरली टू अ बजट, हर एक मेंबर क्या करता है अपने अपने जो भी उसको एरिया है उसके अकॉर्डिंग वो बजट के तहत फाइनलाइज करता है. ईच इज एंटाइटल्ड टू सर्विसेज एट द ऑर्गेनाइजेशन कैन प्रोवाइड, सो दैट कि क्या करें वो प्रॉपरली सर्विसेज प्रोवाइड कर सके, ठीक है. वर्क ऑफ WHO, सो व्हाट इज द स्पेसिफिक वर्क ऑफ WHO, प्रिवेंशन एंड कंट्रोल ऑफ स्पेसिफिक डिजीज. So generally they are focusing on the disease condition which are spreading from the one country to another country or one area to another area. So they are prevent and control the disease condition. Doctor of the comprehensive services, they are also focusing on the comprehensive services. The family health biomedical research, they are focusing on also the research activity. They have to conduct the different kind of the research on the family health or individual community health. Has the static, like the vital static, they have to focusing on the AMR rate, mortality rate, morbidity rate, okay. The environmental health and health literature and information, okay. So you get the, they are focusing also on the environmental health, health environmental sanitation, sanitations, health literatures, okay. And the information, they are providing a different kind of information through the, so like pamphlets they are distributing, they are providing some seminars, some the programs, so that the public are motivate as well as to focusing on their own health, okay. Cooperate with the other organizations, also WHO with the cooperate with the other organizations which are also focusing on the human health, because so many organizations national international level are present that are generally focusing on the health of the people. So upgrade the each people should be achieve a higher level of a health, okay. So generally the WHO work is this one, okay. So the structure is World Health Assembly, the first is the World Health Assembly, then the executive board, then the secretary, okay. So one by one we will discuss the World Health Assembly, the supreme governing body, and the health parliament of nation. It has supreme governing body hai, or health parliament of nation. Annual meeting may brand new Geneva. Iski annual meeting hoti hai jo Geneva mein conduct ki jati hai. It is a compromise of the delegating from the different respective countries. Each is given the power up to one vote. Okay, so ye kya the compose hoti hai delegates or different jo countries ke representative delegates hote hai usse kya hoti hai. World Health Assembly composed की जाती है और each one have a means हर एक के पास क्या होती है voting की एक power होती है, ठीक है, किसी भी decision को लेने के लिए. The function is the function World Health Assembly function, okay. International health policy and programs, जितने भी international health policies and programs हैं उन्हें organize करना, policy develop करना, program को organize करना. Review the work of the past year, the last past year, how much they're achieving their goal, means how much target they are fulfilling, and what are the recommendation for the next year. They have to review the all the work, okay, but they have to done in a past year. Approve the budget for following year, and at the end of the year they have to approve the budget for the next year. So what are the recommendation, they have to fulfill these recommendations so that the people are achieving their health, okay. Then elect the members stated to designate a person to serve for 3 years on the executive board and to replace the retiring member. Okay, so jitne bhi elect members hote hain jo design hote hain isme wo kehte hain executive board means the elect members state to design a person to serve for 3 years. So jo aapke elect members hote hain wo design kiye aate hain taki wo apni services 3 year ke liye wahan pe de on a executive board mein. And then उसको replace कर दिया जाता है retiring members के रूप में, ठीक है. Then the executive board, यानी कि जो आपके जो world assembly members होते हैं वो design होते हैं 3 year, then उनको executive board में उन्हें exchange कर दिया जाता है, then replace किया जाता है retiring members से. Executive board क्या होता है, executive board actually comes under the world assembly, okay. So executive board, it has a 18 member which had been
implemented to 31 members by the health assembly. Okay, so ये क्या होते हैं, 18 members होते हैं executive board में, और आपके assembly में 31 members के थ्रू क्या होते हैं, implement किए जाते हैं. The members to be the technically qualified in the field of health. ठीक है, तो जितने भी एग्जीक्यूटिव बोर्ड के मेंबर्स होते हैं वो हेल्थ फील्ड से ही बिलोंग करते हैं. डिजाइनेटेड बाय द रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट बट डू नॉट रिप्रेजेंट देयर रिस्पेक्टिव गवर्नमेंट. ओके, वो डिजाइन होते हैं रिस्पेक्टिव गवर्नमेंट से, बट वो अपनी पर्टिकुलर गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट नहीं करते हैं. ठीक है, वन थर्ड ऑफ द मेंबर इज रिन्यूड एवरी ईयर, इज रिन्यूड एवरी ईयर इज मीन्स जो वन थर्ड मेंबर्स होते हैं वो रिन्यू किए जाते हैं ईच ईयर में. ओके, The executive board meet every year in the month January and May meeting of the World Health Assembly. Okay, so World Health Assembly के साथ क्या होते हैं, इनकी year में two time meeting होती है, एक तो first में January में और एक होती है May में. ठीक है, the main work of the board is to give effect to the decision and the policy to the assembly. ठीक है, तो इनका main work क्या होता है, डिसीजन लेने का और पॉलिसी डेवलप करने का. ठीक है, एमरजेंट एंड द इमीडिएट एक्शन इन एपिडेमिक एंड अर्थक्वेक, जितने भी इमरजेंसी कंडीशन होते हैं या जहाँ पे इमीडिएटली इमरजेंसी या फिर जहाँ पे इमीडिएट एक्शन लेना होता है, जैसे फॉर एग्जांपल एपिडेमिक कहीं पे डिजीज स्प्रेड हुआ है या अर्थक्वेक हुआ है या फ्लड है, तो ऐसी कंडीशन में ये करते हैं डिसीजन लेते हैं और पॉलिसी डेवलप करते हैं उसके लिए. ओके, नाउ द सेक्रेटरी The head by the director general. Okay, जो secretary होता है, head for the director general होता है. The function is to provide the members, state the technical and the managerial support to the nation development program. तो क्या कहते हैं, technical और management level वाला person है. ठीक है, क्या कहते हैं, technical और management support करता है, that कि वो national development कर सके. ठीक है, और जितने भी national development program है, उनके लिए technical या management भी support करता है. ठीक है. There are the five assistant director general who are assigned different tasks to director general. So, इसमें क्या होता है, five assistant director generals होते हैं जो assign किए गए होते हैं director generals के लिए. ठीक है, different task पर जो different, मतलब जो director general के जो different tasks होते हैं उनके लिए five assistant director general को होते हैं appoint किए जाते हैं. WHO regional center, the Southeast Asia, New Delhi, Africa, Harare, Zimbabwe, अमेरिका, वाशिंगटन, यूएसए, यूरोप, कॉक्रेन, डेनमार्क, वेस्टर्न पैसिफिक मैरिना, फिलीपींस. ओके, सो दीज आर द रीजनल सेंटर ऑफ द WHO. कहाँ कहाँ है, इंडिया, दिल्ली, जिम्बाब्वे, देन यूएसए, डेनमार्क एंड फिलीपींस. ओके, नाउ वी विल डिस्कस अबाउट द यूनिसेफ. ओके, यूनिसेफ फुल फॉर्म इज द यूनाइटेड नेशन, actually it's not a complete thing, United Nations International Child Emergency Fund. Okay, so a specialized agency of the United Nations. It is a specialized agency. Iski United Nations specialized agency hai ye, established in 1946 mein to rehabilitate the children in the war ravaged countries. So war ravaged countries hoti hai jahan pe ki war ke baad jo country kehte suffer karti hai, kyunki dekhoge war ke baad bahut se countries hoti hai ki economy poor ho jati hai. ठीक है, और दे आर सफर द मोर. ओके, सो ऐसे कंट्रीज में ये करती है, रिहैबिलिटेट करती है चाइल्ड को. हेडक्वार्टर इसका न्यूयॉर्क में, वर्क इन द कोलैबोरेटिव विद द FAO, UNDP, WHO एंड UNESCO. तो ये क्या करती है, इन सारी ऑर्गेनाइजेशन के साथ कोलैबोरेट होकर वर्क करती है. प्रोवाइड असिस्टेंट इन वैरिड फील्ड ऑफ द MCH एंड एनवायरमेंट एंड सैनिटेशन. Also, क्या करते हैं, दे हैव टू असिस्ट इन MCH, मैटरनल चाइल्ड हेल्थ जो फैसिलिटीज होती हैं, और मैटरनल चाइल्ड हेल्थ जो फिर डेयरी मैटरनल और चाइल्ड में ये फोकस करती है. इसके अलावा इन्वायरमेंटल सैनिटेशन भी क्या करती है, ये फोकस करती है. फोकस इन द साइंस, ये अपना वर्क को कंट्रीब्यूट करती है वहाँ पे. फंडिंग इज द फंडिंग इज ड्राइव वॉलेंट्री फ्रॉम द गवर्नमेंट एंड नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन. तो इसकी जो फंडिंग होती है ये वॉलेंट्री बेसिस में होती है, चाहे वो गवर्नमेंट से या नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू. The serving provided by the UNICEF. UNICEF कौन कौन से सर्विस प्रोवाइड करता है, चाइल्ड हेल्थ, चाइल्ड के न्यूट्रिशन के लिए, फैमिली हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर, सॉरी चाइल्ड वेलफेयर, एजुकेशन फॉर्मल एंड नॉन फॉर्मल. फॉर्मल नॉन फॉर्मल एजुकेशन प्रोवाइड करता है, फैमिली हेल्थ और चाइल्ड वेलफेयर के लिए सर्विस प्रोवाइड करता है, चाइल्ड के न्यूट्रिशन लेवल को अपग्रेड करने के लिए सर्विस प्रोवाइड करता है. जैसे आपके मिड डे मील प्रोग्राम्स हैं, या फिर आपके अपने देखा होगा ड्यूरिंग द टाइम आफ्टर द बर्थ ऑफ द बेबी ना, मदर को कुछ न्यूट्रिशन सप्लीमेंट्स मिलते हैं, क्योंकि मदर क्या करती है, बेबी को ब्रेस्ट फीड करवाती है.
जो उसकी वीनिंग स्टार्ट हो जाती है टिल 1 ईयर तक क्या होता है उन्हें न्यूट्रिशन सप्लीमेंट भी मिलता है आंगनबाड़ी बालवाड़ी की तरह। ठीक है, तो ये क्या करती है, ऐसे जो ऑर्गेनाइजेशन होती है जो क्या करती है एमसीएस को सपोर्ट कर रही है या फिर एनवायरमेंटल साइंटिस्ट फोकस कर रही है तो उनको एक फंडिंग भी करती है सपोर्ट भी करती है। ठीक है, नाउ यूएनडीपी, सो व्हाट इज द यूएनडीपी, यूनाइटेड नेशनल डेवलपमेंट प्रोग्राम दैट इज एस्टैब्लिश्ड इन 1966 टू हेल्प द पुअरेस्ट poor nation development their human and the natural resources more fully. So generally क्या करते हैं जो poor countries होते हैं जो poor nations होते हैं उन्हें develop करने में, ठीक है, उनके human यानी population को और जो natural resources होती हैं उनको fulfill करने के लिए कितने help करती है United Nation Development Program. ठीक है, so UNDP project covered the virtually every economic and social sector, agriculture, industry, education, science, health, social welfare. तो जितने भी आपके पुअर नेशंस हैं उनके सोशल सेक्टर एग्रीकल्चर में इंडस्ट्रियल एरियाज में एजुकेशन में साइंस में हेल्थ में सोशल वेलफेयर में क्या करते हैं सपोर्ट करती है। ओके, यूएनडीपी एक्टिविटीज क्या है, यूएनडीपी नेटवर्क्स लिंक एंड कोऑर्डिनेट ग्लोबली, ये करता है मींस ग्लोबली यानी कि ग्लोबल लेवल में वर्ल्ड लेवल में क्या करता है ये कोऑर्डिनेट करता है और उसका लिंक है डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज से हैं एंड द नेशनल एफर्ट टू ईच दीज गोल। ठीक है, और ये नेशनली ये करता है अफोर्ड करता है अपने गोल में, देयर फोकस इज हेल्पिंग टू कंट्री बिल्ड एंड शेयर द सॉल्यूशन टू द चेंजेस ऑफ, इसका फोकस क्या होता है जो कंट्रीज है स्पेशली पुअर कंट्रीज है उनके अंदर बिल्डअप हो सके अकॉर्डिंग टू अपनी पॉपुलेशन के रिसोर्स कैसे डेवलप कर सके। ठीक है, और एंड शेयर द सॉल्यूशन टू द चैलेंजेस, अगर कोई चैलेंज आता है किसी कंट्री के पास, ठीक है, तो उसको सॉल्यूशन शेयर करती है, को शॉर्ट आउट करती है प्रॉब्लम, जैसे फॉर एग्जाम्पल किसी पर्टिकुलर कंट्री में अर्थक्वेक का बहुत से लोग डाए हो गए, उनके इकोनॉमिक पुअर हो गए, सभी कोविड आया, ठीक है, तो इन सारे जो चैलेंजेस आते हैं स्पेशली जो डेवलपिंग और जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज होती हैं वो जनरली क्या करती है फेस करती हैं ऐसी प्रॉब्लम्स, तो ऐसी चैलेंजेस से क्या करता है ये सॉल्यूशन प्रोवाइड करता है डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट। ठीक है, क्या होता है डेमोक्रेटिक गवर्नेंस है। ठीक है, पॉवर्टी रिडक्शन कहते हैं इसका मेन फोकस है, अब किसी नेशन को अपग्रेड करने का मतलब क्या है कि उसकी जो इकोनॉमी है उसे अपग्रेड कर सकते हैं, आपके रिसोर्सेज अवेलेबल हो जाएंगे अकॉर्डिंग टू योर पॉपुलेशन, तो डेफिनेटली आपकी जो इकोनॉमी है वो क्या होगी अपग्रेड हो जाएगी। ठीक है, तो इसका मेन फोकस रिड्यूस द पॉवर्टी, ओके, द क्राइसिस प्रिवेंशन एंड द रिकवरी, जहाँ पे क्राइसिस की सिचुएशन होती है क्राइसिस प्रिवेंट करता है, यानी कि क्राइसिस होने से पहले उसके लिए क्या करता है कुछ पॉलिसी डेवलप करता है या सॉल्यूशन डेवलप करके रखता है सो दैट कि हम उसे प्रिवेंट कर पहले उसके मेजरमेंट डेवलप कर देता है एंड रिकवरी कैसे करनी है उस पर्टिकुलर क्राइसिस से हमें। ठीक है, उसके लिए क्या करता है कुछ स्टैंडर्ड डेवलप करता है एनवायरमेंट एंड एनर्जी। ठीक है, एनवायरमेंट मीन्स एनवायरमेंटल एनर्जी मीन्स इसमें क्या करता है ये फोकस करता है एनवायरमेंटल से रिलेटेड जितने भी प्रॉब्लम्स हैं। ठीक है, देन द एचआईवी एंड एड्स, एच आई वी एंड एड्स के जैसे आपने देखा होगा एच आई वी एक्चुअली जो हमारी हमारी अभी कंट्रीज में गया था पहले ही बहुत उसका जो जो परसेंटेज था स्प्रेडिंग का परसेंटेज था वो क्या था बहुत कम था, अब क्या है कि जो स्प्रेडिंग रेट क्या होता है इंक्रीज हो गया है। ठीक है, तो जितने भी एच आई वी एड्स वाले केसेस होते हैं या फिर जितने डिजीज कंडीशन जो एच आई वी एड्स की जितने भी सफर कर रहे हैं उनके लिए क्या था फ्री ऑफ कॉस्ट मेडिसिन प्रोवाइड करना, उनके लिए काउंसलिंग गैदर करना, उन्हें मोटिवेट करना सो दैट कि वो सोसाइटी में वो चीज़ को कितना एक्सेप्ट करें कि एच आई वी एड्स क्या हमारी सोसाइटी का स्टिग्मा काइंड ऑफ है, बिकॉज पीपल क्या करते हैं वो एक्सेप्ट नहीं करते, सोसाइटी उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करती है। ठीक है, तो ये ऐसे ऐसे कंट्रीज जहाँ पे ज़्यादा केसेस हैं यहाँ पे ऐसे ही पीपल्स को करते हैं ये सपोर्ट करती है। नाउ द FAO इज द फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन That is the firm in 1945 with the headquarter in Rome. FAO का headquarter Rome में, okay? It was United Nations Organization specialized agency created to look after several area of world cooperation. So ये क्या? It was a United Nations Organization, okay? और specialized agency created to look after several area of the world cooperation. जो world क्या कहते हैं? World के जितने भी countries हैं ना उसके साथ कहते हैं कॉपरेट होके वर्क करती है कौन FAO FAO इज द फूड एंड एग्रीकल्चर। ठीक है, तो फूड बाय द नेम फूड एंड एग्रीकल्चर, तो ये जितने भी फूड एंड एग्रीकल्चर से रिलेटेड डिपार्टमेंट है डिफरेंट लेवल यानी डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज से होते हैं उसके साथ कोलैबोरेट करती है और वर्क करती है। ठीक है, और जनरली ये पार्ट किसका है यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का। एम्स ऑफ द FAO का एम्स क्या है, टू हेल्प द नेशन रेज लिविंग स्टैंडर्ड, जो नेशन का जो लिविंग स्टैंडर्ड है ना उसको अपग्रेड करना, द
to improve the nutrition status of the people of all the country. Okay, जो nutrition status है peoples का different different countries में उसको upgrade करना, to increase the efficiency of farming, forestry and the fisheries. तो जो farming को, जो forestry है, जो fisheries है, उनकी efficiency को increase करना, to better the condition of the rural people and the better the opportunity of the productive work. ठीक है, क्या कहते हैं जितने भी rural peoples हैं और जो प्रोडक्टिव वर्क है उनके लिए क्या करती है, अपॉर्चुनिटी देती है. जैसे जैसे जो रूरल पीपल्स होते हैं उनके लिए फार्मिंग क्रिएट करना या उनको कोई प्रोजेक्ट देना, ठीक है, सो दैट कि उनको एम्प्लॉयमेंट मिल सके और अपनी वो ओन अर्निंग कर सके. नाउ द ILO, ILO इज द इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन फॉर एस्टैब्लिशमेंट 1919. The International Labour Organization is a United Nations agency dealing with the labour issues, particular international labour standard, decent work for all. 185 of the 193 United Nations member stated are the member of the ILO. So ILO क्या है? एक International Labour Organization है जो 1919 में established हुआ था, ठीक है? ये generally ये क्या है? United Nations agency के साथ क्या करता है? Deal करता है, ठीक है? डील किसके साथ करता है? यूनाइटेड नेशन एजेंसी का एक पार्ट एक्चुअली, और डील करता है ये जितने भी डिफरेंट लेबर इश्यूज होते हैं. लेबर इश्यू का मतलब है जहाँ पे हम वर्क करते हैं ना वहाँ पे कहते हैं बहुत से इशू होते हैं. जैसे जो लेबर्स होते हैं, लेबर्स मतलब कि जो लोग भी वर्किंग होते हैं, ठीक है, उनके लिए जो कहते हैं प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, उनके कुछ रूल्स हैं, ठीक है, उनके कुछ राइट्स हैं. तो ये जितने भी लेबर इश्यूज होते हैं, जैसे वर्किंग साइट में जो भी इश्यूज होते हैं, ठीक है, उनको शॉर्ट आउट करते हैं. पर्टिकुलरली जो इंटरनेशनल लेबर स्टैंडर्ड, यानी कि जो इंटरनेशनल लेवल में जो वर्क चलता है, ठीक है, इस मतलब एट कंट्री का दूसरे कंट्री के बीच में जो कोलैबोरेशन होते हैं, कई बार में बहुत मिसकंसेप्शन आती हैं या फिर मिसकम्युनिकेशन होती हैं, ठीक है, बहुत कई बार क्या होता है उनके बीच में बहुत से ऐसे प्रॉब्लम्स आ जाते हैं जिसके तक कॉपरेट नहीं कर पाते एक दूसरे के साथ, क्योंकि हमारी जो डिफरेंट कंट्रीज है जब एक दूसरे साथ कॉपरेट करें तब जाके क्या होता है हमारी नेशन की जो इकोनॉमी है वो क्या होती है, मेंटेन होती है, राइट. तो जितने भी लेबर इशू है, स्पेशली जो इंटरनेशनल लेबर इश्यूज है, उन्हें क्या करती है, शॉर्ट आउट करती है, उसके लिए स्टैंडर्ड मेंटेन करती है. डिसेंट वर्क फॉर ऑल, ओके, 185 ऑफ द 193 यूनाइटेड मेंबर्स आर मेंबर ऑफ द ILO, ठीक है. तो 193 में से 185 जो मेंबर्स है वो यूनाइटेड नेशन के हैं ILO में, ठीक है, यानी कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन में. In 1969, the organization received the Nobel Prize for the improving the peace among the classes, pursuing justice for the worker, and providing technical assistance to other developing nations. ठीक है, तो 1969 में इसके अंदर organization को एक prize मिला था because they have to improve the peace among the classes. Classes का मतलब है जैसे upper class, lower class, middle class. अब देखा होगा organization जहाँ भी हम work करते हैं वहाँ पे three levels होते हैं. अपर लेवल, मिडिल लेवल और लोअर लेवल. अपर लेवल एडमिनिस्ट्रेशन लेवल, मैनेजमेंट लेवल, मिडिल लेवल जैसे आपका सुपरवाइजर लेवल, और जो लोअर लेवल आपका वर्किंग जो लेबर जो आपका ये वर्कर्स वगैरह होते हैं, ठीक है, उनका लेवल है. तो इन तीनों के बीच में क्या करते हैं, इन तीनों के लिए स्टैंडर्ड मेंटेन किया, पॉलिसी मेंटेन किया, सो दैट कि इन तीनों के बीच में कोई भी क्या कोई भी कंफ्लिक्ट्स ना हो, ठीक है. और इससे प्राइस किसका मिला कि इम्प्रूव द पीस अमंग द क्लास, उन तीनों के तीनों जो लेबल हैं उनके बीच में से पीस मेंटेन करके रखा, जस्टिस किया वर्कर्स के लिए, क्योंकि जब हम कहीं वर्क करते हैं ना तो हमें बहुत सी प्रॉब्लम फेस करनी होती है. सो हर किसी के बिहाफ के लिए मतलब इसने ऐसे स्टैंडर्ड पॉलिसी बनाई थी कि जो भी इश्यूज थे वो इजिली शॉर्ट आउट हो गए, ठीक है, इन अ डेवलपिंग कंट्रीज. Now the purpose of the ILO are following is that to contribute to the establishment of the lasting peace by promoting social justice. So generally they are focusing on the social justice, okay, the workers who are working in a particular organization to improve the through international action, labor condition and living standard, okay. So they have to improve the international action. जो international action है उसको improve करना, जो labor की condition है उनको improve करना, उनके living standard को improve करना, okay. ठीक है, जैसे आपने देखा होगा डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन में ना जो वर्कर्स होते हैं उनके डिफरेंट डिफरेंट फैसिलिटीज होती हैं, ठीक है. एक्चुअली क्या होता है जो ILO के अकॉर्डिंग हम देखें तो वो फैसिलिटी वहाँ पे अवेलेबल होनी चाहिए, बट कुछ ऑर्गेनाइजेशन क्या है वो अपनी उनकी ऑटोनोमस बॉडी होती है, ठीक है, तो वो कुछ फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं, कुछ फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं करते हैं. तो इम्प्रूव द इकोनॉमी एंड द सोशल स्टेबिलिटी, जिन्होंने इनका फोकस होता है कि जो हर एक पर्सन है वो अपनी इकोनॉमी को क्या इम्प्रूव कर सके, सोशल स्टेबिलिटी ले सके. Okay, now the USAID.
is a United States Agency for the International Development. It's a United States federal government agency primarily responsible for the admitting the civilian foreign aid. So they're responsible to the President Obama's place in this journey, 2013 State of the Union address to join with the alien to eradicate extremely poverty in next two decades. The USAID has adopted the mission statement to partner to end extremely poverty and promote resisting democratic societies while advancing the security and the prosperity of the United States. So United State क्या? United State Agency of the International Development एक United State Federal Government Agency है जो responsible किसके लिए होती है? Civilian foreign जितने भी जो आपके foreign ministry होती है ना उसके लिए क्या होती है responsible होती है ठीक है? That is responsible to President Obama place in the January 2013 State of the Union address to join with the alliance and eradicate the extreme poverty in the next two decades. इनका मेन फोकस क्या होता है कि जितने भी कंट्रीज हैं ठीक है उनमें क्या होता है पॉवर्टी को रिड्यूस करना ठीक है और जितने भी आपके कंट्रीज हैं वो यूनियन होके क्या होकर वर्क करें. यूएसएआईडी हैज अडॉप्ट टू द मिशन स्टेट टू पार्टनर एक्सट्रीम पॉवर्टी एंड प्रमोट रेसिस्टिंग एंड डेमोक्रेट. तो जनरली क्या होता है ये डिफरेंट जैसे टू कंट्री जैसे हम बोलते हैं जैसे फॉरेन मिनिस्ट्री होती है ठीक है तो फॉरेन मिनिस्ट्री है एक्चुअली ये ठीक है ये करती है टू कंट्री के बीच में जो पार्टिसिपेशन होती है जो भी उनके मीन्स उनके जो वर्क होता है उसमें क्या होता है फोकस करती है ठीक है. इसके अलावा ये फोकस करती है जो स्पेशली जो कंट्री जो एक्सट्रीमली पुअर मीन्स एक्सट्रीमली पॉवर्टी है उनको प्रमोट करना उनकी डेमोक्रेसी को इंक्रीज करना उनकी सोसाइटी को एडवांस करना प्रॉस्पेरिटी लेके आना इन सब चीजों के लिए क्या होती है यूनाइटेड स्टेट यूएसएआईडी क्या होती है फोकस करती है स्पेशली जो पुअरेस्ट कंट्रीज होती है उनके लिए ठीक है. यूएसएआईडी ऑपरेट की गई है अफ्रीका एशिया लेटिन अमेरिका एंड द यूरोप में. एक्टिविटी ऑफ द यूएसएआईडी द यूएस गवर्नमेंट इज असिस्टिंग इन अ नंबर ऑफ द प्रोजेक्ट डिजाइन टू इम्प्रूव द हेल्थ ऑफ द इंडियन पीपल्स. ओके तो यूएसआईडी से हमारी कंट्री क्या डेवलपिंग कंट्री है तो आपने देखा होगा हमारी कंट्री में बहुत से ऐसी इंटरनेशनल एजेंसीज हैं जो क्या करती है हमारी कंट्री के जो वल्नरेबल ग्रुप्स हैं उन्हें क्या करती है फोकस करती है और हेल्प करती है पीपल्स को सो दैट यू कैन लिविंग स्टैंडर्ड को अपग्रेड कर सके कि हमारी कंट्री में क्या पॉवर्टी ज्यादा है. तो दे आर जनरली फोकसिंग ऑन द मलेरिया एरेडिकेशन प्रोग्राम मेडिकल एजुकेशन नर्सिंग एजुकेशन हेल्थ एजुकेशन वाटर सप्लाई सैनिटेशन कंट्रोल ऑफ कम्युनिकेबल डिजीजेस न्यूट्रिशन एंड फैमिली प्लानिंग. तो ये सारी एक्टिविटीज की कहते हैं यूएसआईडी सपोर्ट करती है फोकस करती है ठीक है. नाउ द इंटरनेशनल रेड क्रॉस पीस कॉर्प ऑफ द इंटरनेशनल रेड क्रॉस. द इंटरनेशनल रेड क्रॉस इज अ नॉन पॉलिटिकल एंड नॉन ऑफिशियल इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन ऑर्गेनाइजेशन ठीक है. तो इंटरनेशनल रेड क्रॉस का आपको पढ़ा भी होगा कि इंटरनेशनल रेड क्रॉस क्या एक नॉन पॉलिटिकल नॉन ऑफिशियल इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन ऑर्गेनाइजेशन है. इसका फर्स्ट जेनेवा कन्वेंशनल टुक प्लेस इन 1964 एंड द ट्रीटी वाज साइंड फॉर द रिलीफ ऑफ द वंडर एंड द सिक ऑफ द आर्मी इन द फील्ड दस केम इनटू द ब्रिंग एन इंटरनेशनल कमिटी ऑफ द रेड क्रॉस. तो फर्स्ट क्या था इसको कन्विंस किया गया था जिनेवा में. जनरली जो रेड क्रॉस होती है वो सपोर्ट करती है सब फ्लड आता है अर्थक्वेक आता है तो वहाँ पे फूड सप्लाई करना मेडिसिन सप्लाई करना जो बेसिक नीड्स होते हैं ये प्राइमरी जो फर्स्ट एड फैसिलिटीज होती है वो रेड क्रॉस के थ्रू प्रोवाइड की जाती है. रोल ऑफ द रेड क्रॉस इट वॉज लार्जली कन्फर्म टू द विक्टिम ऑफ द वॉर. किसी भी जो वॉर के जो विक्टिम्स होते हैं ठीक है उनके लिए क्या करती है फोकस करती है उन्हें हेल्प करती है. मेनली इट ट्राई टू इन्वॉल्व एक्सेप्ट एक्टिविटीज लाइक द फर्स्ट एड केस ऑफ द वॉर लाइक सिचुएशन एंड सीयर सर्विसेज. तो ये करती है फर्स्ट एड फैसिलिटी प्रोवाइड करती है स्पेशली जैसे वॉर हो गया कहाँ पे अर्थक्वेक आया है फ्लड आया है या फिर एमसीएस सर्विसेज के लिए ठीक है. लेटरली इट हैज ट्राइड टू एक्सटेंड द रिसर्च इन डिजास्टर मैनेजमेंट हेल्थ डिजाइन इमरजेंसी प्रोटोकॉल. अब इसके बाद क्या लिटरली पहले तो क्या होती थी फर्स्ट एड वगैरह में फोकस करती थी जहाँ पे भी कोई अर्थक्वेक फ्लड आया वहाँ पे जो ह्यूमन है जिनको हेल्प की नीड है ट्रांसफर करना उन्हें फर्स्ट एड प्रोवाइड करना है फैमिली फैसिलिटी देनी है ठीक है इन सब के लिए ये सपोर्ट करती थी.
देन आफ्टरवर्ड इसने क्या किया, लिटरली इसने डेवलप की कुछ प्रोटोकॉल डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए. आपने कहा जहाँ पे भी डिजास्टर्स होता है वहाँ पे ही होता है रेड क्रॉस की टीम आते हैं जो क्या करती है सर्विसेज प्रोवाइड करती है. ठीक है. नाउ द केयर. सो केयर इज अ कोऑपरेटिव फॉर असिस्टेंट एंड द रिलीफ. Everywhere fund in North America in the wake of the second war in the year 1945. So, CARE kya tha? Founded hua tha North America mein 1945 mein second war ke baad. Theek hai. It is on the world's largest dependent and non-profit, non-secretary international relief and development organization. Bhi kya hai? Non-profit, ek large independent, non-profit or non-secretary international relief development organization hai. CARE provide emergency aid and long-term development assistance. ये करते emergency services provide करता है, इसका first aid हो गया और long-term development assistance करता है. ठीक है. Long-term development assistance मतलब long-term development के लिए help out करता है. Operation in the India from 1950. और ये India में कब आया था? 1950 में. Activities CARE की क्या है? CARE India focus on its the support in the ISCD. Integrated Child Development Services Program and development of the program in the area of the health and income supplementation. Okay. So generally CARE क्या करता है? Focus करता है. एक international agency है. International agency क्या करती है? India के जो ICDS जो national agency है उसको support करती है, उसके साथ cooperate करती है और जो उसकी goal है उसको achieve करने में help out करती है. It is helping the following project: Integrated Nutrition and the Health Project. Better Health and Nutrition Project, जैसे आपके बालवाड़ी है, आंगनबाड़ी है, Anemia Control Project, इसके लिए free of cost supplement provide किए जाते हैं, Improve Women Health and Project, for example, AMC and PMC services free of cost दी जाती है, Improve Healthcare for Adolescents Girls Project, जैसे जो adolescents girls होती है उन्हें sex education, reproductive health education और pets वगैरह, menstrual hygiene के regarding ये सब free of cost education दी जाती है. ठीक है. Child Survival Project, Improving the Woman Reproductive Health and Family Spacing Project. जैसे टूबैक्टमी वैसेक्टमी के प्रोजेक्ट है, यानी कि जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं ICDS के अंदर आते हैं या फिर जो आपके वल्नरेबल ग्रुप है जैसे आपकी वुमेन हो गई MCH यानी कि मैटरनल चाइल्ड हेल्थ हो गया, उससे रिगार्डिंग जितनी भी हेल्थ फैसिलिटी है उन सबको ये सपोर्ट करता है. केयर इंडिया वर्क इन द पार्टनरशिप विद द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया स्टेट गवर्नमेंट एंड जो इट्स Currently, it has a project to Andhra Pradesh, Bihar, MP, Maharashtra, Odisha, UP and West Bengal. So, जो CARE generally क्या करता है इंडिया में इंडिया के साथ partnership किया है इसने. ठीक है. गवर्नमेंट के साथ और सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों के साथ में और इसके कुछ NGOs हैं. ठीक है. ये NGOs कहाँ कहाँ वर्क कर रहे हैं CARE के थ्रू? एक तो आंध्र प्रदेश में, बिहार में, MP में, मध्य प्रदेश में, महाराष्ट्र में, उड़ीसा में, उत्तर प्रदेश में और वेस्ट बंगाल में. तो इस जगह में CARE के क्या NGO है जो सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं. आप देखो कि इंडिया में बहुत से ऐसे NGO हैं जो फॉरेन NGO है, जो यहाँ के NGO नहीं है, बट दे आर प्रोवाइडिंग सर्विसेज इन इंडिया, जिन्होंने अपनी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसका क्या टाइप किया हुआ है. नाउ द वर्ल्ड बैंक. सो वर्ल्ड बैंक एस्टैब्लिश 1944 में एस्टैब्लिश हुआ था, हेडक्वार्टर इन वॉशिंगटन DC. The World Bank is a vital source of the finance and technical assistance to developing the country around the world. So World Bank generally क्या करता है? एक financial support देता है. तो आपने देखा होगा बहुत सी countries होती हैं जिन्होंने ये होता है World Bank से जो money लेते हैं. ठीक है. The mission is to fight poverty with the passion and the professionalism for lasting result and to help people help themselves, the environment by providing the resources, sharing the knowledge, building capacity. Forging partnership in the public and private sectors. Okay, so ये जो World Bank है, ये क्या करती है? इसका generally mission क्या है? Poverty से fight करना. Okay, तो ये करते हैं जब भी किसी भी organisation को ऐसे need वगैरह होती है, ऐसे किसी country को need है, तो ये उसके लिए fund provide करती है. ठीक है, so that the जो public है, वो अपने लिए अपने जो standard है ना, उसे upgrade कर सके. The president currently is Jim Yong Kim. Now it provides a low interest loan. इसमें क्या होता है, अगर कोई इससे लोन लेता है, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन वगैरह से लोन लेता है वर्ल्ड बैंक से, तो उसमें लो इंटरेस्ट होता है. इंटरेस्ट फ्री क्रेडिट एंड द ग्रांट टू डेवलप द कंट्री फॉर द वेरियस पर्पस दैट इंक्लूड. ठीक है. तो इस इंटरेस्ट में क्या होता है, फ्री क्रेडिट होता है. ठीक है. जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनके लिए जनरली क्या होता है, वर्ल्ड बैंक मीन्स फंड प्रोवाइड करता है. ठीक है.
जिसके अगर डिफरेंट पर्पज से इन्वेस्टमेंट इन एजुकेशन, अगर कोई एजुकेशन में इन्वेस्टमेंट के लिए मनी ले रहा है कोई कंट्री तो वो उसको प्रोवाइड करता है, अगर हेल्थ फैसिलिटी को इम्प्रूव करने के लिए मनी ले रहा है तो वो वर्क मीन्स वर्ल्ड बैंक मनी प्रोवाइड करता है, पब्लिक के एडमिनिस्ट्रेशन में अगर ले रहा है तो प्रोवाइड करेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करने में, फाइनेंशियल और प्राइवेट सेक्टर डेवलपमेंट के लिए, जैसे इनको इंडस्ट्री ओपन कर दे, एम्प्लॉयमेंट दिया, तो उससे क्या होती है कि अगर कोई ऐसा पर्टिकुलर थिंग में वो कर रहा है, क्योंकि सारी चीजें क्या है हमारी इकोनॉमी से रिलेट करती है, एग्रीकल्चर में कोई फार्मिंग वर्क वगैरह है उसके लिए अगर कोई इकोनॉमी दे रहा है तो उसमें वर्ल्ड बैंक हेल्प करता है, एनवायरमेंट एंड द नेचुरल रिसोर्सेज मैनेजमेंट, ठीक है, एनवायरमेंट या नेचुरल रिसोर्सेज मैनेजमेंट से रिलेटेड कोई वर्क है तो उसके लिए फंड देता है। नाउ द क्राइटेरिया, इरेडिकेट एक्सट्रीम पॉवर्टी एंड द हंगर, ओके, इरेडिकेट करना जो एक्सट्रीमली पॉवर्टी और हंगर है उसे पीपल्स में से, ठीक है, अचीव द यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन, जितने पीपल्स हैं वो क्या कर सके प्राइमरी एजुकेशन को अचीव कर सके, प्रमोट द जेंडर इक्वालिटी, मेल और फीमेल के बीच में क्या इक्वालिटी मेंटेन करना, प्रमोट करना उसे, रिड्यूस द चाइल्ड मोर्टैलिटी, चाइल्ड की जो मोर्टैलिटी डिजीज सॉरी डेथ रेट है उसे रिड्यूस करना, इम्प्रूव द मैटरनल हेल्थ, मैटरनल हेल्थ को इम्प्रूव करना, कॉम्बैट द एचआईवी एंड एड्स, मलेरिया एंड अदर डिजीजेस, ठीक है, तो इनसे फाइट करने के लिए हेल्प करता है, इंश्योर द एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी, डेवलप अ ग्लोबल पार्टनरशिप फॉर डेवलपमेंट। नाउ द यूएनएफपीए, ओके, यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड, यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड इज द लीड टू यूनाइटेड नेशन एजेंसी फॉर डिलीवरिंग द वर्ल्ड वेयर द एवरी प्रेगनेंसी इज वांटेड, एवरी बर्थ इज सेफ and every young person potentially is fulfilled, okay? So, you United Nations का जो कि United Nations Population Fund है, ये generally क्या करता है? इसने focus किया, एक तो किसमें delivery services के लिए, ठीक है? दूसरा pregnancy हमेशा wanted होनी चाहिए, unwanted pregnancy नहीं होना चाहिए, ठीक है? Birth always safe होना चाहिए, so that we have to reduce the maternal mortality and infant mortality rate, okay? Neonatal mortality rate. And also they are focusing on the young person, ठीक है, जो कि fulfillment कर सके। UNFPA expand the possibility for the women and the young people to lead their health and productive life. Finally, इसने क्या करा? Focus किया women में और जो healthy people हैं, so that जो people हैं, young people हैं, अपनी life, अपनी health को वो achieve कर सके। Since UNFPA started working in 1969. तो UNFPA ने वर्क स्टार्ट किया था 1969 में, the number and the rate of the women dying from the complication of the pregnancy or the childbirth has been halved. The family are the smaller and the healthier. The young people are the more connected and the empowered than ever before. Okay? तो इसलिए उन्होंने फोकस किसमें किया है, कितने भी वुमेन्स हैं वो एम्पावर हो सके, अपनी हेल्थ को फोकस कर सके, मैटरनल मोर्टैलिटी को रिड्यूस कर सके, मॉर्बिडिटी को रिड्यूस कर सके, इन्फेंट और न्यूनेट मोर्टैलिटी को रिड्यूस कर सके, जो यंग पीपल्स हैं वो अपनी हेल्थ में फोकस करें जो उन्होंने इससे पहले कभी नहीं किया, ठीक है। तो UNFPA सपोर्ट हेल्थ फैमिलीज बाय ट्रेनिंग हेल्थ वर्कर टू डिलीवर द क्वालिटी फैमिली प्लानिंग सर्विसेज, तो जितने भी हेल्थ वर्कर्स होते हैं ट्रेनिंग प्रोवाइड करता है, जिसके थ्रू हम ट्रेनिंग प्रोवाइड करता है फैमिली प्लानिंग सर्विसेज के रिगार्डिंग, सप्लाई कॉन्ट्रासेप्टिव इमरजेंसी सिचुएशंस, तो जो हम इमरजेंसी सिचुएशन के लिए जो कॉन्ट्रासेप्टिव सप्लाई करते हैं उसमें भी क्या करता है, ये हेल्प आउट करता है, इंश्योरिंग द यूथ फ्रेंडली रिप्रोडक्टिव हेल्थ केयर, तो यूथ फ्रेंडली रिप्रोडक्टिव हेल्थ केयर जो करता है रिप्रोडक्टिव से रिगार्डिंग हेल्थ एजुकेशन प्रोवाइड करता है यंग पीपल्स को, उनको सपोर्ट करना, प्रोवाइड द काउंसलिंग एंड द चॉइसेस टू वुमेन हु वांट टू अवॉइड द डिले द प्रेगनेंसी, ये करता है काउंसलिंग करता है वुमेन्स की, सो दैट की वो अपने लिए क्या करते हैं डिसीजन ले सके, ठीक है, वेदर दे वांट टू प्रेगनेंसी और डिले टू प्रेगनेंसी, ओके, एजुकेशन मैन ऑन द बेनिफिट्स ऑफ द बर्थ स्पेसिंग, एजुकेट करता है मैन को कि वो बर्थ स्पेसिंग का जो जैसे वैसेक्टमी है उसके लिए वो मोटिवेट हो सके, ओके। नाउ द UNFPA सपोर्ट द मैटरनल हेल्थ बाय द ट्रेनिंग एंड मिडवाइफ हेल्थ वर्कर, के जितने भी मिडवाइफ्स हैं जैसे एनएम है, आशास हैं, या फिर आपके मेल एंड फीमेल हेल्थ वर्कर्स, सो दे आर प्रोवाइडिंग अ ट्रेनिंग टू दिस काइंड ऑफ पीपल्स, दैट दे आर प्रोवाइडिंग अ एजुकेशन टू द पब्लिक, के प्रिवेंटिव एंड द ट्रीटिंग ऑब्स्टेट्रिकल फिस्टुला, ओके, सप्लाई क्लीन बर्थिंग किट फॉलोइंग द डिजास्टर, हाँ डिजास्टर हुआ वहाँ पे अगर बर्थ किट को बर्थिंग किट को सप्लाई करना, स्ट्रेंथनिंग इमरजेंसी ऑब्स्टेट्रिक केयर, ऑब्स्टेट्रिक केयर की जो इमरजेंसी ऑब्स्टेट्रिक केयर है उसकी स्ट्रेंथ अप करना, स्ट्रेंथ अप कब होगा, दे आर प्रोवाइडिंग अ डिफरेंट काइंड ऑफ फैसिलिटी इन अ
lower means different areas like rural area, urban area, hilly areas, ensuring the reliable supply of the essential medicines and the equipment. So they have also supplied the equipment which are not available in a different areas. Okay, enabling the birth space. So they have to focusing on the maintain the gap in between the two childs. Okay. Now the UNFPA is advocate for the welfare of the young couples. So they have to educate the young people regarding promoting the human rights of the adolescents. Okay. So they have to give the education to the adolescent. They have to aware their rights. Preventive HIV infection. They have to prevent the HIV infection. Engaging young people in the decisions that affect them. Supporting age appropriate comprehensive sexual education. Creating a safe space for adolescent girls. Encouraging abandonment of the harmful practice. And encouraging leadership. तो इसने किसके से फोकस किया, एक तो एचआईवी इंफेक्शन के प्रिवेंशन के लिए, एडोलसेंट गर्ल्स के राइट के लिए, ओके मींस एडोलसेंट के राइट के लिए, और एंगेज किया यंग पीपल को ताकि वो कैसे अपने लिए डिसीजंस ले सके कि अपनी हेल्थ के लिए, अपनी अपग्रेडिंग के लिए, लिविंग स्टैंडर्ड को अपग्रेड करने के लिए, सेफ स्पेस फॉर द एडोलसेंट गर्ल्स. ओके एंड ऑल्सो दे आर एंगेजिंग टू प्रिवेंट द हार्मफुल प्रैक्टिसेस एंड लीडरशिप जनरेट किया. ठीक है. नाउ द दानिदा इज अ दानिश इंटरनेशनल डेवलपमेंट एजेंसी दैट इज कॉल्ड द दानिदा. इट इज अ ब्रांच विद द मिनिस्ट्री ऑफ द फॉरेन अफेयर्स ऑफ डेनमार्क. ठीक है. फॉरेन मिनिस्ट्री सबका फॉरेन कंट्री होती है ना, फॉरेन मिनिस्ट्री. ठीक है. ये फॉरेन मिनिस्ट्री है जो डेनमार्क की है. यूज व्हेन प्रोवाइडेड द ह्यूमैनिटेरियन एड एंड डेवलपिंग असिस्टेंट टू द अदर कंट्री. ये करती है जनरली इसने प्रोवाइड किया है, ह्यूमैनिटेरियन एड पे इसने फोकस किया है. ठीक है. और ये असिस्ट करती है अदर्स कंट्रीज को. ठीक है. विथ फोकस ऑन द डेवलपिंग कंट्रीज, जितनी भी डेवलप कंट्रीज है उन्हें क्या करती है, असिस्ट करती है. देयर इज अ नो डिस्ट्रिक्ट दानिदा ऑर्गेनाइजेशन विद द मिनिस्ट्री. दानिदा के अंदर अपने ओन डिस्ट्रिक्ट कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है. ठीक है. एक फॉरेस्ट्री मिनिस्ट्री ऑर्गेनाइजेशन है जो डेनमार्क में प्रेजेंस है. जनरली क्या करती है, फोकस करती है ह्यूमैनिटेरियन एड्स में और डेवलपिंग मतलब कंट्रीज को डेवलप करने में हेल्प करती है. तो जितने भी अनडेवलप्ड कंट्रीज हैं या फिर डेवलपिंग कंट्रीज हैं उन्हें हेल्प आउट करती है. दानिदा हैज बीन गारंटेड डेवलप द असिस्टेंस सिंस द एंड ऑफ द सेकंड वॉर. ये सेकंड वॉर के बाद आया था दानिदा. इट इज वन ऑफ द फाइव कंट्रीज इन द वर्ल्ड द मीन द यूनाइटेड नेशंस. ठीक है. ये फाइव ऐसी कंट्रीज थे जिन्होंने क्या करते हैं मिलकर बनाया था द टारगेट टू ग्रांटेड 0.7% ऑफ द ग्रॉस नेशनल इनकम्स. यूनाइटेड नेशन का एक क्या था, एक गोल था. ठीक है. जिसको उन्होंने 0.7% तक क्या करते हैं कंप्लीट किया. ठीक है. नाउ इन डेवलपिंग असेसमेंट द कंट्री अफ्रीका एशिया लैटिन अमेरिका मिडिल ईस्ट डेनमार्क यूरोपियन यूनाइटेड नेशन. ठीक है. तो जितनी भी कंट्रीज हैं ये सारी फाइव कंट्रीज क्या करते हैं मिलके सब चलाती हैं. मीन्स दे हैव टू कंप्लीट द गोल ऑफ द यूनाइटेड नेशंस. ठीक है. Then it will also support to the another countries. In 2009, Dinda worked in the close associated with the Indian government Padam Shri Award winner K. Vishwanatha and the prestigious institute Mitrandikan. Furthermore, Dinda worked in the collaboration with the many Danish NGOs such as the Global Medical Aids. Okay? So, 2009 में दानिदा में दानिदा ने एक वर्क किया था. ठीक है. जिसमें कहते हैं इंडियन गवर्नमेंट एक के विश्वकर्मा थे जो जिन्होंने क्या कहते हैं दानिदा में वर्क किया, उन्हें यह था पद्मश्री का अवार्ड मिला था. ठीक है. देन दानिदा जो है वो मतलब दानिदा तो एक वर्ड दिया गया उसमें. ठीक है. यह करता है डिफरेंट एनजीओ गवर्न करता है जो जनरली फोकस करता है मेडिकल एड्स के ऊपर. ठीक है. The aim of the Denmark develop, to Denmark है उसको क्या था aim क्या था, to development of the cooperation to reduce the poverty through the promotion of the human right economical growth. तो generally इसका focus क्या था कि Denmark का क्या कर सके poverty को reduce कर सके, human right को upgrade करे, so like हमारा जो country की जो economy है वो stable हो सके. It is focused on the some of the poorest country in the world. ठीक है. जो कुछ poorest countries थे उसमें क्या था Denmark ने focus किया. ठीक है. फोर मेन प्रायोरिटी एरिया ह्यूमन राइट्स एंड डेमोक्रेसी. जनरली जितनी पुअरेस्ट कंट्रीज थे उन्होंने उसकी ह्यूमन राइट्स में डेमोक्रेसी में फोकस किया.
ग्रीन यूथ डेवलप करने के लिए फोकस किया, सोशल प्रोग्रेस एंड स्टेबिलिटी एंड प्रोटेक्शन. नाउ द यूरोपिया कमीशन. सो यूरोपियन कमीशन is the EU executive body represent the interests of the Europe as whole as opposed to the interests of the individual country. The European community kya hai? European executive body hai. So generally kya karte hai? Interest generally hold karti hai Europe mein, theek hai? Aur individual country, yani Europe ke saath Canada country ke saath kya karti hai ki work karti hai. The Europe Commission is a executive body of the Europe Union responsibility for proposing legislation, implementing decision, upholding the unions, creating and day-to-day running of the Europe. ठीक है? तो European जो mission है, वो generally क्या करता है? Focus करता है union responsibility, legislation develop करना, decision implement करना, uphold करना unions को. ठीक है? Day-to-day जो work हो रहा है, उसे run out करना, जो भी उन्होंने policy में से run out करना. The commission main role is set the objective and the priority for the action. जो भी उन्होंने इसका कमीशन मेन रोल किया है, इसका कमीशन का ऑब्जेक्टिव को सेट करना और प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग एक्शन करना, जो पहले करना है वो पहले करना. ठीक है? प्रपोज लेजिस्लेशन टू पार्लियामेंट एंड काउंसिल. ठीक है? जो भी लेजिस्लेशन बनाया है उसे पार्लियामेंट और काउंसिल को अपोज करना. मैनेज एंड इंप्लीमेंट द यूरोपियन पॉलिसी एंड बजट. जो यूरोपियन पॉलिसी है, जो बजट है, उन्हें क्या करना? मैनेज करना. एनफोर्स यूरोपियन लॉ, लॉ बनाना जस्टिस के लिए. रिप्रेजेंट द यूरोपियन आउटसाइड यूरोप. यूरोपियन से जो आउटसाइड जितने भी कंट्रीज हैं उनके बीच में नेगोशिएट करना. ठीक है? अदर कंट्री के साथ कोलैबोरेट होना. रेगुलेट एन इमरजेंसी मीटिंग. कोई इमरजेंसी मीन्स रेगुलेट करना मीटिंग्स को, इमरजेंसी मीटिंग कंडक्ट करवाना. द यूनेस्को. यूनेस्को इज अ यूनाइटेड नेशन एजुकेशन साइंटिफिक एंड कल्चर ऑर्गेनाइजेशन. इज अ स्पेशलाइज्ड एजेंसी ऑफ द यूनाइटेड नेशन. It is a purpose of to contribute to peace and security by promoting an international collaboration to the education, science and culture in order to further universal respect for justice. The role of law and human rights along with the fundamental freedom proclaimed in the United Nations. It is the head of the learning of nation international committees of the international cooperation. So, aapka यूनेस्को है, यूनाइटेड नेशनल एजुकेशन साइंटिफिक कल्चर ऑर्गेनाइजेशन है ये. ठीक है? ये किसका एजेंसी है? यूनाइटेड नेशन की एक एजेंसी है. जनरली क्या करती है? फोकस करती है इंटरनेशनल प्रमोटिंग के लिए, कोलैबोरेटिंग के लिए, एजुकेशन के लिए, साइंस के लिए, कल्चर्स के लिए. ठीक है? और जस्टिस के लिए. ये रूल एंड लॉ को डेवलप करती है, ह्यूमन राइट को प्रोटेक्ट करती है, फंडामेंटल फ्रीडम प्रोवाइड करती है. ठीक है? यूनेस्को 195 member state and 9 associate. UNESCO में क्या था? 195 member stated है. ठीक है? और 9 associate members है. UNESCO purchased an objective through the 5 major programs. UNESCO जनरली क्या करता है? 5 major programs के अंदर focus करता है. Education में, natural science में, social human science में, culture में, communication and information में. ठीक है? तो यूनेस्को के अंदर क्या होता है? ये सारे days celebrate किए जाते हैं different countries में. जैसे आपका है International Day. Commemorated in memory of the victim of, then World Radio Day, International Mother Language Day, International Women's Day, International Day of the Nazar, Women Poetry Day, World Poetry Day, International Day for the Elimination of the Racial Discrimination, World Day for Water, International French Porphyria Day, World Book and Copyright Day, International Judge Day. World Press Freedom Day, World Day Culture Diversity of the Dialogues and Development, International Day for the Biological Diversity, Africa Day, Africa Week, World Environmental Day, World Ocean Day, International Day of the World Education Group, Indigenous Peoples, International Youth Day. ठीक है? इसके अलावा ये सारे डेज जो हैं, ओके, ये सारे डेज क्या होते हैं? कम्स अंडर द यूनेस्को, हो गया होता है इन सब के लिए. फोकस करता है, हेल्प आउट करता है, इवैल्यूएट करता है. ठीक है? सो इफ यू हैव एनी डाउट यू विल स्पीक टू अस. थैंक यू.